Our next activity is mold and paint, especially for the unicorn lovers. Girls के लिए बहुत अच्छी गिफ्ट है और इसमें भी हमें प्लास्टर मिलेगा. We get this plaster packet, colors भी है and we get this brush. Okay, so आशना, आपको ये यूनिकॉर्न पेंटिंग करनी है? Yes. Yes? Okay, चलो. तो पहले आपके मोल्ड्स, अच्छा मोल्ड्स तो दिखा दो. We also get 8 molds. यहाँ पे ऐसे मोल्ड के पैकेट्स जैसे रेडी रहते हैं. I'll just show it to you. आशना open this a little. Okay. यहाँ पे 8 मोल्ड्स दिए हैं टोटल. 3 plus here 3 molds and here we have got 2 molds. आपको कौन सा करना है आशना? It's tiny. इसमें हमें कलर्स भी दिया गया है एंड वी हैव ऑल्सो गॉट मैग्नेट्स. ये मैग्नेट्स हमें वो यूनिकॉर्न का जो शेप जो हम बनाएंगे उसके पीछे हमें ये मैग्नेट लगाना है. सो इट कैन बी यूज्ड एज फ्रिज मैग्नेट्स. सो दे हैव प्रोवाइडेड अस दीज मैग्नेट्स एंड द कलर्स. सो आशना, रेडी बेटा? आपको सबसे पहले क्या करना है इसमें बताओ. ये सीमेंट जैसा है वो इसमें भरना है. हाँ, सीमेंट डाल दो पहले. सीमेंट नहीं, प्लास्टर जैसे भर देंगे. ओके, यू पुट दैट. छोटा सा है तो थोड़ा ही डालो बेटा. बस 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 बस, दैट्स इनफ, दैट्स इनफ. अब आई विल pour water. इसको हमारे मोल्ड में डाल के वी हैव टू कीप इट फॉर 1 hour ताकि वो ड्राई हो जाए और वो मोल्ड का शेप ले ले. एंड देन द चाइल्ड कैन कलर इट. उसको जिस हिसाब से कलर करना है, लाइक फ्यू कलर्स दे हैव मेंशन्ड ऑन द पैकेट इटसेल्फ. तो यहाँ से देख के भी कर सकते हैं. नाउ पोर. ओके, तो ये मोल्ड रेडी हो गया. हमारे 2-3 घंटे हमने रखा था इसको सूखने के लिए. एंड उसके बाद ये मोल्ड्स पूरे ड्राई हो चुके हैं. ओके आशना, यू रिमूव दिस वन. आयांश, इसको निकालो. दिखाओ. अरे ब्यूटीफुल. हाँ, सी दिस यूनिकॉर्न, शो इट. एक यूनिकॉर्न का रेडी हो गया है एंड आयांश ने भी एक फटाफट कर लिया था उस समय. सो दिस इज द रेनबो कलर. अभी आपको इसमें सिर्फ आपके हिसाब से कलर करना है. राइट आयांश? रेडी? ओके, तो दोनों कलर कर लेना एंड लास्ट में वी विल कीप अ फोटो ऑफ योर फिनिश्ड वन. कलर करने के बाद जो बचता है वो वाला हम लोग रखेंगे. ओके.